हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं ANT eSports कीबोर्ड। फ्रेंड्स, ये कीबोर्ड स्पेशली गेमर्स के लिए है और डेली यूज़ के लिए है, जैसे लाइक टाइपिंग और प्रोजेक्ट। आप किसी फील्ड में इसका यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए बिना किसी देरी के हम लोग वीडियो करते हैं शुरू और देखते हैं क्या ये प्रोडक्ट हमें बाई करना चाहिए या नहीं। और फ्रेंड्स, इसका मैं लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगा, तो आप चेकआउट ज़रूर करना। और फ्रेंड्स, इस कीबोर्ड का प्राइस मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। तो चलिए वीडियो करते हैं शुरू और देखते हैं इस प्रोडक्ट का रिव्यू। तो फ्रेंड्स, आपको ये कीबोर्ड का रिव्यू कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स, इसका प्राइस ओनली 799 है, जो कि मैं अपने डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक पिन कर दिया हूँ। और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं एक और नए वीडियो में।